आज दिव्यांशी और मानवी दोनों में ड्राइंग कंपटीशन है। ये डबल 2 से पैरट का जोड़ा बनाएंगी। अब देखना ये है दोनों में कौन ज़्यादा सुंदर बनाता है। पैरट बनाएंगी, डबल 2 से बनाएंगी। ये इनकी अपनी शॉर्ट ट्रिक है। इसी तरह से सभी बच्चे अपनी कॉपी में बनाएंगे। पैरट का जोड़ा बनाना है सभी बच्चों को। डबल 2 से बनाएंगे, वो भी बहुत आसान ट्रिक है। दोनों ही सुंदर बना रहे हैं। अब देखना यह है दोनों में कौन ज़्यादा सुंदर बनाएगा, मानवी या फिर दिव्यांशी। अभी तो दोनों सही बना रहे हैं। नीचे पंख बना रहे हैं, वेरी गुड। तोता डाल पे बैठा हुआ है, बहुत अच्छा। जल्दी बनाओ, टाइम नहीं लगना चाहिए। बहुत बढ़िया, दोनों ही सुंदर बना रहे हैं। मुझे दोनों का बना बहुत अच्छा लग रहा है। दोनों ने ही सही बनाया, वेरी गुड।